जान कट जा टक्कर दा कौन ना वो तो पर पीस 20,000 17,000 ऐसे में 12 साइज। ये वाला इतना छोटा बच्चा हम लोग सेल नहीं करते, बच्चा सेल नहीं करता है इतना छोटा। चाचा कैसा लगा दुम्बे देख के आपको? बहुत अच्छा लगा। अच्छी है दुम्बे जी, ये तो इतना छोटा बच्चा सेल नहीं करता है, जाके बीमार हो जाती है ना। बच्चा है आपको, ये 2 दांत का है, 10 महीना 8 महीना ऐसे करना पड़ेगा। और ये बहुत अच्छा क्वालिटी में है, बनने वाले हैं जी। एक में 17,000 20,000 ऐसे में। चलो अच्छी बात है। अभी 17,000 20,000 ऐसे। और बताइए कितना वेट गेन कर जाते हैं जी, कितना वेट डाल जाते हैं 8 दांत तक? 8 दांत तक चाहिए तो आपको व्हाट्सएप 120 किलो। देखो लंका हो जाएगा, कोई नहीं है 40 किलो अच्छा, इतना तक आ जाता, लंका हो जाएगा। ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। चलो अच्छी बात है, शौक कर रहे हो आप। जी जी, शौक का। थैंक यू। नहीं तो मुझे हाँ नमस्कार भाई। हाँ चाचा कैसे हो? ठीक है जी। इस बकरे की डिटेल बताइए, क्या डिटेल है इस बकरे की? डील का मतलब ये है कि इसका वेट में, हाँ वेट कितना है इसका? वेट अभी इसका अभी 260 किलो है। ठीक है, और हाइट कितना है? हाइट आपको 40 40 से ज़्यादा लग रहा है। जी, ठीक है। 54 अभी। अच्छा अच्छा, कुर्बानी के लिए है सब। अच्छा 44 है। तो इस बकरे के बारे में क्या ख्याल है आपका? क्या कहेंगे, बकरी के लिए, बकरी तो खूबसूरत है, तो अच्छा शौक कर रहे हो? शौक के लिए। चलो अच्छी बात है, अच्छी बात है। हाइट देखो 48, ये देखिए क्या बड़ा है। कुछ क्लियर में क्वालिटी रहता है अपना कारोबार में। ಇದು ನೋಟು ಹೊಡ್ತಾ ಇವೆ ನಾಲ್ಲ ಟೋಟೋ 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 देखो तो वो तो पर पीस 20,000 17,000 ऐसे में 12 साइज। ये वाला इतना छोटा बच्चा हम लोग सेल नहीं करते, बच्चा सेल नहीं करता है इतना छोटा। चाचा कैसा लगा दुम्बे देख के आपको? बहुत अच्छा लगा। अच्छी है दुम्बे? जी, ये तो इतना छोटा बच्चा सेल नहीं करता है, जाके बीमार हो जाती है ना। बच्चा है आपको, ये
2 दांत का है। हाँ। 10 महीना 8 महीना अच्छा। ऐसे करना पड़ेगा। और ये बहुत अच्छा क्वालिटी में है बनने वाले हैं। जी। एक में 17,000 20,000 ऐसे में। चलो अच्छी बात है। अभी 17,000 20,000 ऐसे। और बताइए और कितना वेट गेन कर जाते हैं जी, कितना वेट डाल जाते हैं 8 दांत तक? 8 दांत ठीक है, चाहिए तो आपको व्हाट्सएप पे 120 किलो। हाँ देखो हाँ, लंका हो जाएगा कोई आ, नहीं है 40 किलो वो हमने इतना सेल तक किया आ था जाता है। लंका हो जाएगा ठीक है, हम ठीक माल है। देते हैं। कोई बात नहीं आप चलो अच्छी बात है, शौक कर रहे हो आप। जी जी शौक का। थैंक यू। नहीं तो मुझे चाचा जी दांत देखा उसके। अभी 2 दांत में है। अभी 2 दांत पे है, चाचा जी बोल रहे। 2 ही है। मतलब बहुत अच्छा ब्रीड है गुलाबी में। इसकी खूबसूरती है। फिर बस ये भी 2 दांत पे है। 5 पीस देखिए इसका। और एक कौन सा? ये दो दांत एकदम दंगा कर लिया। पर जान दे तो घुमाओ
जान दे पास मार और पास मार दो और मार चल मार हो मार एक मार दे